अकोला जिला बार एसोसिएशन के वार्षिक चुनाव की घोषणा कर दी गई है चुनाव निर्णय अधिकारी एडवोकेट उदय पदमाकर नायक ने जानकारी देते हुए बताया कि 13 फरवरी 2026 को मतदान होगा और उसी दिन मतगणना भी की जाएगी अकोला जिला वकील संघ यानी बार एसोसिएशन के वार्षिक चुनाव की औपचारिक घोषणा कर दी गयी है चुनाव निर्णय अधिकारी एडवोकेट उदय पदमाकर नायक ने पत्रकार परिषद में बताया कि आगामी 13 फरवरी 2026 को मतदान प्रक्रिया संपन्न होगी जानकारी के अनुसार 31 जनवरी 2026 को आयोजित कार्यकारिणी बैठक में चुनाव कराने का निर्णय लिया गया था इसके बाद 2 फरवरी से 5 फरवरी तक नामांकन पत्र दाखिल करने की प्रक्रिया पूरी की गई। 7 फरवरी तक नाम वापस लेने की अंतिम तिथि निर्धारित थी लेकिन किसी भी उम्मीदवार ने अपना नामांकन वापस नहीं लिया जिससे अब सीधी चुनावी टक्कर देखने को मिलेगी मतदान तेरह फरवरी को सुबह दस बजे ऐसी शाम चार बजे तक सम्पन्न होगा इसके बाद तुरंत शाम पाँच बजे से मतगणना शुरू कर परिणाम घोषित किए जाएंगे इस चुनाव को लेकर जिले के अधिवक्ताओं के साथ साथ कानून व सामाजिक क्षेत्र में भी खासा उत्साह देखा जा रहा है निष्पक्ष और पारदर्शी चुनाव सुनिश्चित करने के लिए प्रशासनिक तैयारियां पूरी कर ली गई गयी है सविशी मीटिंग यांना इलेक्शन ऑफिसर म्हणून नेमण्यात आले मी दोन फेब्रुवारी रोजी इलेक्शन प्रोग्रॅम पूर्ण जाहीर केला आणि त्याप्रमाणे इलेक्शन प्रोग्रॅमप्रमाणे पाच दोन दोन हजार सव्वीसपर्यंत नॉमिनेशन फॉर्म भरण्याची मुदत देण्यात आलेली होती त्यानंतर दिनांक सात दोन रोजीपर्यंत उमेदवारी अर्ज मागे घेण्याची मुदत होती कुणीही ज्या लोकांनी उमेदवारी अर्ज दाखल केलेले आहेत त्यापैकी कोणीही अर्ज मागे घेतलेला नाही आणि निवडणुकीची मतदान तेरा दोन रोजी होणार आहे निवडणुकीची वेळ सकाळी दहा ते दुपारी चार वाजेपर्यंत आणि पाच वाजतापासून मतमोजणी सुरू करून पूर्ण मतमोजणी झाल्यानंतर निकाल जाहीर करण्यात येतील